स्क्रीन पर लगा बता दिया था मुझे, कहा भी था कि दुआ के लिए पहुंचेंगे। नंबर 231 आपको सारे नियम ना पता हुआ तो 2 3 2 नंबर और 3 नंबर को शॉर्ट करना यहाँ पर डायरेक्ट नहीं है। जब आया था उस टाइम के ज़्यादा पैसे नहीं डालते। अरे आपको नियम कानून नहीं पता, नहीं पता, हमने बता दिया था 24 घंटे 48 घंटे हम आपसे नहीं बात कर सकते। आप नाम का मेरे को नहीं पहचान, हम बात समझा दी है, बात दो लोगों से बात नहीं कर पाएंगे, हम बोल दिए इस बात तक पहुँच जाएंगे। 24 घंटे हो मेरी बात कीजिए, 24 घंटे को पता नहीं हमने कहा कि कंफर्म होगा कि नहीं होगा। ये आपका सिस्टर है, डोर लॉक। उन्होंने कहा था